कैसे एक ट्रक ड्राइवर एयरलाइन कंपनी का मालिक बन गया। बात कर रहा हूँ श्रवण कुमार विश्वकर्मा की, जिनकी कंपनी शंख एयरलाइन को गवर्नमेंट ने क्लियरेंस दे दी है एंड 1-2 महीने के अंदर फ्लाइट ऑपरेशन भी स्टार्ट हो जाएगा। कैसे एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आया हुआ इंसान जिसने स्टार्टिंग एक लोकल ट्रक ड्राइवर की जॉब से करी हो, वो आज इतना बड़ा बिजनेसमैन बन जाता है। देखो, बिजनेस में कॉन्फिडेंस और कंसिस्टेंसी हमेशा एजुकेशन से इंपॉर्टेंट होती है, वो तो इस स्टोरी से पता चलता है। वरना एक 10th पास इंसान सीमेंट ट्रेडिंग, लॉजिस्टिक्स एंड अब एयरलाइन बिजनेस कैसे ही चला पाता। वो ऐसे कि इस इंसान ने एक रूल को इतने अच्छे से फॉलो किया, स्टार्ट स्मॉल एक्ट नाउ थिंक बिग। मतलब फर्क नहीं पड़ता तुम कितने छोटे से अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो, बट अगर कुछ बड़ा करने की हमेशा सोचते रहोगे तो कुछ बड़ा होगा जरूर। एंड अगर तुम्हें चांस मिले तो ऐसा कौन सा बड़ा बिजनेस तुम स्टार्ट करना चाहते हो, वो कमेंट में जरूर बताना। एंड माय नेम इज अमृत, फॉलो मी फॉर मोर बिजनेस स्टोरीज। इफ यू लाइक इट देन शेयर इट। बाय।